ना हमें मोबाइल दे रही है ना खुद पकड़ेगा उधर जा ना। नीचे नीचे आ बेटू ले वो शुरू से कैद रहा है, उसको आदत ही नहीं होगी उड़ने की। देखो कितना पिंजरा सब वो कर दिया है खा खा के। हाँ वो आ मिट्टू उड़ जा। खुला रहने तो अपने आप चला जाएगा। क्या ये क्या कह रहा है? मेरा उड़ाओ। पकड़ने को कह रहे जैसे वाली चिड़िया पकड़ी तो। देखो अभी बाहर रखेंगे ये वाला खाने आएगा। लो बिट्टू देखो आओ पहले वो खा लेते। देखो बाहर रुको तो। अगर ये यहीं रहा गया नहीं तो इसको बिना उसके क्या दे तो लो बिट्टू ये लो देखा दे उधर दे यहाँ पे नीचे रख दो नीचे। तुमने यहाँ रखेंगे नीचे। मिट्टू आएगा खाने। आप ये लो ये उठाओ यहाँ उठाओ। टमाटर भी उसने नहीं खाया, वो देखो रखा है। है पापा वो। तुम उधर जाओ, उधर इधर से हटो, उड़ेगा फिर। उड़ेगा क्या? वहाँ लग रहा है। हाँ तो क्या साइड हो जाएगा। अभी आएगा। कूदे चिया कूदे वो दे दे उसको। चिया को चिड़िया दे दे। उड़ेगी। हाँ उड़ेगा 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 रुको। अरे उड़ेगा रुको तो। गोदी ले रहा। हाँ गोदी ले लो। आओ मिट्टू। इसका वाले मिर्चा अभी कोई और होता है इतनी देर में उड़ जाता था। अरे उसको कैसे समझाएं गधा कहीं का। लो एक मिनट ये ले लो। हटो फ्लाइट हमारा। जा मिट्टू तुम आजाद हो। खुले आसमान में उड़ो जाके। ये लो नीचे पड़ा। ये लो मिट्टू ये लो नीचे ये लो। मिट्टू आओ ले लो। उसको सोच बोला अम्मी देखो ऊपर से चला गया बिल्ली।